گورنر نظامیہ طبی کالج میں لیکچررز کی عدم موجودگی اور لاپرواہی کے خلاف طلباء نے احتجاج کیا۔ ان طلباء کا کہنا ہے کہ 175 طلباء نے امتحانات میں شرکت کی تھی، جن میں سے 95 طلباء ناکام ہوئے ہیں۔ اساتذہ کی عدم دستیابی اس خراب نتائج کی ذمہ دار ہے۔ نتائج جاری کرنے میں بھی تاخیر کی گئی ہے اور نتائج کا اعلان امتحان منعقد کرنے کے 3 ماہ بعد جاری کیا گیا۔ ان طلباء نے ڈی ڈی پی سری نواس راؤ سے اس کے خلاف شکایت کی، تاہم کوئی کاروائی نہیں کی گئی۔ احتجاجی طلباء نے ان کے ساتھ انصاف کا مطالبہ کیا ہے۔ جب ریکارڈ اینڈ اسپاٹنگ کو کیلکولیٹ کر لیں سو دا ایوریج مارکس از پاسنگ مارکس 50 مارکس سو دیٹ از ناٹ الاٹڈ ٹو اس وین وی روٹ دا پیپر ویری کریکٹلی اینڈ وی گیو دا والڈ آلسو اینڈ فیو اسٹوڈنٹس شی سیڈ اٹ دیٹ آئی ایم گوئنگ ٹو فیل یو اینڈ یو ول بی بیک فار 6 مارکس ریزن کچھ بولے ہوں گے نو شی سیڈ لائک آئی ایم گوئنگ ٹو فیل یو یو آر گوئنگ ٹو بی گیونگ دا ایگزام آفٹر 6 مارکس اوپن وارننگ وی ڈونٹ نو دیٹس این اوپن وارننگ دیر آر 2-3 اسٹوڈنٹس ٹو ہوم شی سیڈ اینڈ وی گیو دا آنسرز ڈیورنگ وائیوا it's like that you're not saying the viva you're going to be shit why it is like this sir school. you're doing the record work and spotting correctly then why we are being failed without conducting exam she can't run students like this sir we were giving the answers we were the answers but don't know what's the problem she failed us so they want to re-evaluate it no we don't want re-evaluation for that our principal has promised us that if she is failing us in the theory then she will make us pass she has written that given the condition hum log ne kisi ko bhi practical mein fail nahi kiya agar hum log ne kiya hai to hum log pass kar denge hamare college se ek bhi practical failure nahi hai jabki sir nearly 30 students ko practical mein fail kiya gaya and SPM is a very easy subject as compared to other subjects and usme fail kare hum log and sir the other thing is that like nearly 50% students are failed more than 50% they failed in pathology with very less marks 2-3 marks or within 5 marks so we are requesting for a recorrection of the papers because we are not satisfied with the correction not at all satisfied with the result we all are nice students sir how can more than half of the class fail in this regards we need one acknowledgement from you stating that this is going to happen and yes. the duration of the regular time these students need this justice from you sir that's the reason they approach you here we will take this your problem to our director she is coming on Monday she assures that she will do justice to all of the students there might be someone who is going to act in her absence right the higher authority is dead higher authority Monday at the so Monday she will be here she assures that she will look after all the problems of the students in case of failure sir what is the but also she will alternate for this she will contact you also She is going to yes, yes. The result is so late. We cannot prepare for the papers. For the papers, we are failed in theory, and within 1 month we have to write the papers. How can you do it, sir? No, I am saying one thing. These papers, which you are writing, you will be in the same place. Yes, sir. They will be in the same place. They can go to the same place. You have that yes, right? They will be in the same place. From the same place, your justice will be maintained. There will be no problem. अब सिचुएशन ये है मैडम अभी के अभी विथिन द सिटी रहे होते तो वो बात अलग है मैडम आउट ऑफ स्टेशन है और इश्यू उन्हें डायरेक्ट सुने बगैर उनका रिजल्ट क्या आता अपन कुछ नहीं बोल सकते बिकॉज वी आर सबॉर्डिनेट्स टू हर वी कांट पास एनी ऑर्डर और वी कांट यहाँ पे जो है हम लोग असल मुद्दा इसलिए आए हुए हैं यहाँ पे डायरेक्टर से मिलने के लिए आए हुए हैं हम यूनानी कॉलेज के इश्यूज़ के लिए यहाँ पे सेकंड ईयर बच्चों का रिजल्ट आया हुआ है जिसमें 45 मेंबर्स को फेल कर दिया गया है रिजल्ट टोटल कितने बच्चों में है टोटल 17 मेंबर्स है 40 टोटल कितने एग्जाम्स में बैठे स्टूडेंट 70 to 75 मेंबर्स है 45 मेंबर्स को फेल कर दिया गया है और उसमें से मैक्सिमम लोग प्रैक्टिकल में फेल हुए यानी आप कैसा बोलते हैं कि फेल कर दिया गया प्रैक्टिकल में फेल हुए वांटेडली बच्चों को डरा के फेल करें बच्चे जो है कॉलेज के इश्यूज लेके कॉलेज को जाते थे प्रिंसिपल के बात रखते थे अपनी सर हमारे को ये तकलीफ है हमारे को ये चीज़ नहीं है कॉलेज में दुनिया के इश्यूज है कोई पकड़ा लेने वाला नहीं है
कोई भी चीज़ बच्चे जाके ये करते थे, बच्चों को जो है डरा के धमका के ये करते थे, जो जो सामने आता था उसको लिख जाके डरा, पहले तो डराते थे, धमका देते थे, तुम्हारे को फेल कर देते। ये सेकंड ईयर के बच्चे थोड़ा आगे हट के जो है हर चीज़ काम करने की कोशिश करें। इन लोग को जो है 45 मेंबर्स को तकरीबन फेल हो गई है, जिसमें से ज़्यादा लोग प्रैक्टिकल में फेल हो गए। यहाँ पे थ्योरी में जो है बहुत से पास हो गए, लेकिन ऐसे बच्चे हैं जो थ्योरी में पास है लेकिन प्रैक्टिकल में फेल है, वो ऐसे 25 मेंबर्स है। और ख़ास तौर से एक डिपार्टमेंट है SPM डिपार्टमेंट, जिसमें से बच्चों को, इतने सारे बच्चों को फेल कर दिया गया। और मेरे को भी इसी ताल्लुक से PG स्कॉलर और मैं फाइनल ईयर स्टूडेंट, मैं भी एग्ज़ाम लिखा था, मेरे को और एक बच्चे को दोनों को फेल करे। हम लोग जो है डिपार्टमेंट में जो है डिपार्टमेंट के नाम पे पैसे लेते बच्चों से और पर्सनल काम करा लेते बच्चों से। कौन लेते हैं? डॉक्टर सलीम है जो पैसे लेते बच्चों से और डिपार्टमेंट के नाम से लेते, और मकबूल हुसैन भी दुनिया के पर्सनल काम करा लेते बच्चों से। मैं खुद दोनों के इतने काम करा हुआ हूँ, लेकिन लास्ट टाइम पे जो है कुछ एक दो बार बात नहीं सुना उनकी, लास्ट टाइम में पैसे नहीं दिया, तो मैं कुछ प्रोटेस्ट करा तो मेरे को फेल कर दिया। मेरे साथ और एक बच्चा है जिलानी बोल के, दो फाइनल ईयर में 3-5 बच्चे हैं, जिसमें से 3 बच्चे पैसे दिए 5,000 रुपये सिर्फ फाइनल। पहले से तो दे लेते आ रहे, हर बार जब कुछ हुआ ये वो लेक्चर बाहर से एग्जामिनर आते, उनको खाना खिलाना बच्चे, और जाके बच्चे ही लाना खाना भी, हर चीज़ का यही है। पेपर्स की जांच कहाँ होती? पेपर्स की जांच यहीं होती, थ्योरी की पेपर्स की जांच कॉलेज में होती, प्रैक्टिकल भी यहीं अपने कॉलेज में ही होते। ये पहले से बच्चों को डरा के रखते, भाई कुछ करा तो देख ले तू। यारे आप ही बोलेगा। लेकिन रिसेंटली आज जो हमारे रिजल्ट आए 5 तारीख को, उसके अंदर हमारे क्लास के 45 बच्चों को फेल किया गया है नहीं। और जो एग्ज़ाम्स हुए हमारे दिसंबर के अंदर, दिसंबर के बाद हमारे रिजल्ट्स के लिए 3 महीने डिले हुए यानी। आप इसी कॉन्ट्रैक्ट में दूसरे डिपार्टमेंट्स को देखें, MBBS के रिजल्ट आते हैं वही KNR UHS के 1 मंथ के अंदर आते हैं नहीं, वही BHMS के आते 1 महीने के अंदर आते, वही आयुर्वेदिक के आते 1 महीने के अंदर आते, लेकिन हमारे यूनानी को इतना नेगलेक्ट किया जा रहा, हमारे रिजल्ट्स के बारे में कोई पकड़ा ले रहे नहीं। जब हम जाके मैनेजमेंट से बात कर रहे हैं तो बोले हम रोज़ाना फ़ोन कर रहे हैं, सुबह शाम फ़ोन कर रहे हैं, हमारे को क्या करना है यानी, वो यूनिवर्सिटी के टेक्निकल प्रॉब्लम्स है, 2 कमरों में चल रही यानी। इतने करने के बाद जब हमारे रिजल्ट्स आए, उसके अंदर जो है पूरी तरीके से नाइंसाफी हुई। बहुत सारे बच्चे लास्ट ईयर जो डिस्टिंक्शन लाए हमारे क्लास के अंदर, वो इस साल फेल हो। ये टेक्निकल प्रॉब्लम बोल के कौन बोले आपको? हमारे प्रिंसिपल बोले ये टेक्निकल प्रॉब्लम सर। क्या नाम है प्रिंसिपल? शहजादी सुल्ताना। क्या टेक्निकल प्रॉब्लम था वो नहीं मालूम हमारे को, बस इतना बोल रहे हैं बहुत सारे टेक्निकल प्रॉब्लम्स है यूनिवर्सिटी के, हम क्या करें उस बारे में। तो टेक्निकल प्रॉब्लम अगर है तो बच्चों को फेल करना है? अब वो बच्चों को फेल करना नहीं करना वो हमारे हमारे उसमें नहीं है। और बाकी की चीज़ें जो है, जब हम जाके इस ताल्लुक से बात करें, हमारी पूरी क्लास जाके बात करें, जब हमारे क्लास के रिप्रेजेंटेटिव जाके प्रिंसिपल के सामने बोले ये हमारे प्रॉब्लम्स है, तो हमारे मैडम क्या बोलने लगे, ये जो पूरी आप पूरी तरीके से बदतमीज़ी कर रहे हैं हमारे से, आप बदाखलाक़ी से पेश आ रहे हैं, हम आप सबको सस्पेंड करने वाले हैं, सबको मेमोज देने वाले वीडियो है नहीं, वीडियो से हमारे पास बाद अब तक पूरे रिकॉर्ड्स है, वॉइस रिकॉर्ड्स है। और जब हम बाहर आके हमारे हकों के लिए जब हम नारेबाजी करने लगे, तो आज थोड़े बच्चों को सस्पेंड करने की धमकी दी जा रही है। किस वजह से? हम अपने प्रॉब्लम्स को किसके सामने रखें, किसके सामने रखें, कोई हमारे साथ साथ देने वाला नहीं। और जहाँ तक बात हुई फर्स्ट ईयर से देखें आप, जब हमारा एडमिशन होके आता ना, हमारे डिपार्टमेंट्स के अंदर पूरे लेक्चरर्स नहीं रहेंगे यानी, ना एनाटॉमी के रहते ना फिजियोलॉजी के, एक एक मैडम क्या करेंगे, हमारे एनाटॉमी में एक लेक्चरर है, फिजियोलॉजी में एक लेक्चरर है यानी, कितनी मेहनत करेंगे यानी, उनके ऊपर बहुत सारा